नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल होम्योपैथी क्योर आल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे खांसी कॉफ के बारे में। खांसी, जिसे मेडिकल भाषा में ट्यूसिस कहा जाता है, अचानक से असर करने वाला एक रिफ्लेक्स है। इसका उद्देश्य बाहरी सूक्ष्मजीवों, रोगाणुओं, जलन, तरल पदार्थ और बलगम को हमारे श्वसन नली और गले में से साफ करना होता है। ये फेफड़ों से हवा का तेजी से निष्कासन करती है। खांसी जानबूझकर या बिना इच्छा के हो सकती है। हालांकि खांसी एक गंभीर बीमारी का संकेत भी है। खांसी के अधिकतर के मामलों में दवा लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि अमूमन पर खांसी अपने आप ही ठीक हो जाती है। खांसी के मुख्य रूप से 3 चरण हैं। सांस लेना। पर तंत्र के बंद होने पर गले और फेफड़ों में दबाव बढ़ जाना। पर तंत्र के खुलने पर मुंह से तेजी से हवा का बाहर निकलना खांसी के लिए विशेष संकेत देता है। यदि कोई खांसी से बहुत ज्यादा ग्रसित है, तो ये किसी बीमारी का संकेत हो सकता है। अधिकतर खांसी संक्रमित रोगों से होती है, जैसे सामान्य सर्दी जुकाम। खांसी संक्रमण रोगों के बिना भी हो सकती है। आमतौर पर खांसी प्रदूषण, गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज, गर्द, दम घुटना, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, फेफड़ों में ट्यूमर, दिल का दौरा पड़ना, पोस्ट नेजल ड्रिप, धूम्रपान और कुछ दवाइयां जैसे एस इनहिबिटर्स इन सब स्थितियों के कारण फैलती है। खांसी के प्रकार, टाइप्स ऑफ कॉफ। एक्यूट खांसी, ये खांसी अचानक होती है और इसका प्रभाव 3 सप्ताह तक बना रहता है। सबएक्यूट खांसी, ये खांसी 3 से 8 सप्ताह तक बनी रहती है। क्रोनिक पुरानी खांसी, इस खांसी का प्रभाव 8 सप्ताह तक बना रहता है। बलगम वाली खांसी, इस खांसी में थूक और बलगम निकलता है। सूखी खांसी, सूखी खांसी में मुंह सूखा रहता है। इसमें थूक या बलगम नहीं आता है। रात में होने वाली खांसी, इस प्रकार की खांसी केवल रात के समय ही होती है। खांसी के लक्षण, कॉफ सिम्पटम्स। खांसी के लक्षण व संकेत दोनों ही खांसी के कारण पर निर्भर करते हैं। विभिन्न कारणों से होने वाली खांसी के अलग अलग लक्षण हो सकते हैं, लेकिन कई कारणों के लक्षण सामान्य होते हैं, जैसे कि क्रोनिक खांसी के मामले में। एक्यूट खांसी के लक्षण। इस खांसी के लक्षण व संकेत नीचे दिए गए हैं। तीव्र खांसी को संक्रामक और गैर संक्रामक 2 कारणों में विभाजित किया गया है। तेज खांसी के लक्षण जो किसी संक्रमण की ओर संकेत करते हैं, वो इस प्रकार हैं: बुखार, ठंड लगना, बदन दर्द, गले में खराश, मतली, उल्टी, सिरदर्द, साइनस में दबाव, नाक बहना, रात में पसीना आना और पोस्टनेजल ड्रिप आदि। कभी कभी ये बलगम और कफ संक्रमण की उपस्थिति को दर्शाते हैं, लेकिन ये गैर संक्रामक कारणों को भी दर्शाते हैं। इस खांसी के लक्षण जो किसी असंक्रामक कारण की ओर संकेत करते हैं, वो इस प्रकार हैं: जब कोई व्यक्ति किसी ऐसे वातावरण में जाता है जहां केमिकल या सांस लेने में तकलीफ पैदा करने वाले पदार्थ हों और वहां पर उसे खांसी होने लगे, तो यह असंक्रामक कारण का संकेत है। अगर खांसी को इन्हेलर्स या एलर्जी जैसी दवाइयों का प्रयोग करके कम किया जा सकता है, तो यह भी असंक्रामक कारण का संकेत है। क्रोनिक खांसी के लक्षण। क्रोनिक खांसी के लक्षण और संकेत को सही तरीके से जांचना डॉक्टर के लिए बेहद मुश्किल हो सकता है, क्योंकि क्रोनिक खांसी के कई कारणों के लक्षण व संकेत एक समान ही होते हैं। यदि खांसी वातावरण में उत्तेजक पदार्थ की वजह से हुई है, तो ये तब बढ़ सकती है जब आप आपत्तिजनक या खराब कारकों के संपर्क में आते हैं। यदि किसी व्यक्ति को वातावरण में किसी पदार्थ से एलर्जी है, तो एलर्जी की दवाइयां खाकर खांसी में सुधार किया जा सकता है। यदि खांसी धूम्रपान की वजह से है, तो धूम्रपान को कम करके खांसी में सुधार लाया जा सकता है
और यदि धूम्रपान अधिक करते हैं तो खांसी और भी बढ़ सकती है। यदि किसी व्यक्ति को लंबे समय से फेफड़ों की कोई बीमारी है, जैसे अस्थमा या क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, उसके लिए कुछ स्थान या गतिविधियों का संपर्क उनके लक्षणों को बढ़ा सकता है। ऐसी खांसी में जरूरी नहीं है कि खांसी के साथ बलगम भी आए। अगर खांसी लंबे समय से हो रहे साइनस संक्रमण, बहती नाक या पोस्ट नेसल ड्रिप, बलगम के गले के पीछे की ओर बढ़ना की वजह से होती है, तो इन रोगों के लक्षण भी व्यक्ति में देखने को मिलते हैं। इन रोगों के बढ़ने पर खांसी की समस्या भी बढ़ने लगती है एवं इनका इलाज करने पर खांसी से भी राहत मिलने लगती है। यदि कोई व्यक्ति एस इनहिबिटर्स जैसी दवाइयों ले रहा हो तो खांसी उन दवा को शुरू करने पर हो सकती है या फिर उन दवा के इस्तेमाल के दौरान हो सकती है। जब इन दवाइयों को लेना बंद कर दिया जाता है तो खांसी अपने आप ठीक हो जाती है। जो खांसी गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज से संबंधित होती है, इसमें अक्सर सीने में जलन होती है। इस प्रकार की खांसी दिन के दौरान या जब हम पीठ के बल लेटे होते हैं उस समय तेज हो जाती है। गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज के मरीजों में से कुछ लोगों को रिफ्लक्स के लक्षण नहीं दिखते पर उन्हें फिर भी खांसी हो सकती है। हालांकि ऐसे ज्यादातर लोग अपनी खांसी में सुधार महसूस करते हैं जब उनका इलाज गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज के लिए किया जाता है। यदि खांसी से किसी व्यक्ति में कैंसर के शुरुआती चेतावनी संकेत मिल रहे हैं तो हो सकता है कि उस व्यक्ति में एक साथ कई लक्षण हों। यदि किसी व्यक्ति को फेफड़ों का कैंसर है तो उस व्यक्ति को खांसी के दौरान खून आ सकता है। इसके अलावा कुछ अन्य लक्षण या संकेत जो कैंसर होने पर महसूस हो सकते हैं वो इस प्रकार हैं: थकान, भूख कम लगना, वजन कम होना और उसके कोई ठोस कारण ना पता चल पाना, ठोस या तरल पदार्थों को निगलने की क्षमता कम होना आदि। खांसी के कारण कॉफ कॉजेस। ज्यादातर खांसी वायरस के कारण होती हैं और इलाज के बिना ही ठीक हो जाती है। एक्यूट खांसी के कारण। इस प्रकार की खांसी में ज्यादातर संक्रमण ऊपरी श्वसन नली और गले को प्रभावित करती है। इसे यूआरटीआई, ऊपरी श्वसन तंत्र के संक्रमण के नाम से भी जाना जाता है। उदाहरण फ्लू, सामान्य जुकाम, लेरिंजाइटिस आदि। यदि हमको एलआरटीआई, निचले श्वसन तंत्र के संक्रमण है तो हमारे श्वसन नली और फेफड़ों में संक्रमण है। उदाहरण के लिए ब्रोंकाइटिस और निमोनिया आदि शामिल हैं। परागस ज्वर या बुखार की वजह से भी खांसी हो सकती है। क्रोनिक खांसी के कारण। क्रोनिक खांसी के कारण का पता लगाने के लिए इनको 5 भागों में विभाजित किया गया है। पर्यावरण में मौजूद कुछ चीजों से परेशानी, फेफड़ों से संबंधित समस्याएं, फेफड़ों से वातावरण तक हवा पहुंचाने वाले मार्ग में दिक्कत, फेफड़ों से बाहर छाती के भीतर की गुहा की समस्या, पाचन संबंधी कारण। क्रोनिक खांसी के कारण इस प्रकार हैं: धूम्रपान, सीओपीडी, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, अस्थमा, कुछ दवाएं जैसे कि एस इनहिबिटर्स। कोई भी ऐसा पदार्थ जिससे हमें परेशानी होती है, अगर वो हवा में हो और सांस लेने पर लगातार हमारे फेफड़ों में जाता है तो ऐसा होने से हमें क्रोनिक खांसी हो सकती है। सिगरेट का धुआं क्रोनिक खांसी का सबसे सामान्य कारण है। धूल, पालतू जानवरों की रूसी, छोटे कण, औद्योगिक केमिकल, प्रदूषण, सिगरेट और पाइप स्मोक, इन सब की वजह से भी हमें क्रोनिक खांसी हो सकती है। बच्चों में क्रोनिक खांसी अक्सर अस्थमा की वजह से होती है। इसके अलावा गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज में भी बच्चों को खांसी हो सकती है। टीबी, फेफड़ों में फंगल संक्रमण या फेफड़ों का कैंसर भी क्रोनिक खांसी के कारण हो सकते हैं, पर ऐसा बहुत कम होता है। खांसी से बचाव, प्रिवेंशन ऑफ कॉफ। खांसी पर रोकथाम के लिए हम उन परिस्थितियों से परहेज कर सकते हैं जिनसे खांसी होने का खतरा होता है। हालांकि खांसी को रोकने के लिए कोई निश्चित तरीका नहीं है। खांसी होने जोखिम को कम करने के लिए कुछ तरीके इस प्रकार हैं। फ्लू और जुकाम के मौसम में बार बार हाथ धोएं,
ये वायरस को फैलने से रोकता है, जो कि जुकाम और इन्फ्लुएंजा के कारण बनते हैं। जितना हो सके उन लोगों से बचें जो लोग इन्फ्लुएंजा और जुकाम से संक्रमित हैं। धूम्रपान न करें और तंबाकू के किसी भी प्रकार के उत्पाद का सेवन न करें। खांसी के दौरान धूम्रपान करने से हमारे फेफड़ों में लगातार जलन होती है। घर और कार्यस्थल दोनों जगहों में इसका खास ध्यान रखें। यदि कोई धूम्रपान करता है तो धूम्रपान करते समय उसके आसपास न रहें, क्योंकि इससे दूसरा व्यक्ति भी उतना ही प्रभावित होता है। तरल पदार्थ का अधिक से अधिक सेवन करें, क्योंकि ये हमारे गले में बनने वाले बलगम को पतला करने में मदद करता है। साथ ही ये हमारे शरीर में पानी की मात्रा को बनाए रखता है। हर साल इन्फ्लुएंजा वैक्सीन फ्लू टीका लगवाएं। यदि आपकी उम्र 65 से अधिक है या आप लंबे समय से फेफड़ों से संबंधित बीमारी से ग्रसित हैं, जैसे अस्थमा, सीओपीडी, तो न्यूमोकॉकल वैक्सीन जरूर लगवाएं। यदि आप धूम्रपान करते हैं या आपको स्वास्थ्य से संबंधित कोई जोखिम है, तो इन हालातों में आपके खांसी के लक्षण की गंभीरता और भी बढ़ सकती है। यह सुनिश्चित कर लें कि वर्तमान में आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत है या नहीं। यदि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत है तो कुकुर खांसी या काली खांसी के जोखिम को हम कम कर सकते हैं। गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज जैसे रोगों की रोकथाम के लिए मरीज अपने आहार में परिवर्तन करें। बिस्तर के ऊपरी और ऊंचे भाग की तरफ सिर करके सोएं व सभी दवाओं का निर्धारित रूप से सेवन करें। यदि कोई व्यक्ति लंबे समय से ग्रसित फेफड़ों की बीमारी के लिए दवा ले रहा है, तो डॉक्टर द्वारा निर्धारित नियमों का पूर्ण रूप से पालन करना ही उसके बचाव का सबसे बेहतर तरीका है। खांसी की होम्योपैथिक दवा। होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर कॉफ। कॉकस कैक्टाई 30 बूंद दिन में 3 बार बलगम वाली खांसी में। एंटिमोनियम टार्टैरिकम 30 बूंद दिन में 3 बार बलगम वाली खांसी में, खासकर बूढ़े लोगों में। यूकलिप्टस क्यू 15 बूंद आधा कप गुनगुना पानी से दिन में 3 बार सांस फूलने पर। आइपोक्यूएनहा 30 बूंद दिन में 3 बार खांसते खांसते उल्टी हो जाने पर। सूखी खांसी के लिए ड्रोजेरा 30 बूंद दिन में 3 बार। ब्रोनिया एल्बा 30 बूंद दिन में 3 बार अधिक प्यास लगने और गला सूखने पर।